हेलो दोस्तों, आज हम उन्नाव के शहर में चल पड़े हैं। ये रास्ता अंत तक कहाँ जाएगी, तो चलिए देखते हैं। तो लास्ट तक देखिएगा। तो आप कहाँ से हो कमेंट ज़रूर बताइएगा, और उन्नाव से हो खास तो आप भी कमेंट कर सकते हो। तो आपको उन्नाव का कौन चीज़ अच्छा लगता है और क्या चीज़ फेमस है वो भी बता सकते हो कमेंट में। तो चलिए शुरू करते हैं।